दोस्तों हम आपके लिए लेके आए हैं लोवेल ब्रांड का बहुत ही बढ़िया वाटर हीटर इमर्शन रोड। इसकी क्वालिटी बड़ी ही बेस्ट होती है। ये काफ़ी बजट के अंदर आती है और दोस्तों ये 1500 वाट 1000 वाट के अंदर अवेलेबल होती है, 2000 वाट के अंदर भी अवेलेबल होती है। ये दोस्तों बहुत ही तगड़ी रहती है। इसकी जो केबल की क्वालिटी काफ़ी तगड़ी है। बहुत सारी रोड की ख़राब हो जाती है, जल जाती है, लेकिन इसकी नहीं जलती है जल्दी से। और इसकी रोड की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा है, एलिमेंट की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। तो बहुत बढ़िया इमर्शन रोड है। L25 इसका मॉडल नंबर है। और दोस्तों इसे आप फ्लिपकार्ट से भी ख़रीद सकते हैं। फ्लिपकार्ट का लिंक मैं कोने में लगा दूंगा। यहाँ पे एक पिक्चर आ रहा होगा, चित्र आ रहा होगा रोड का, उस पर क्लिक करके फ्लिपकार्ट से खरीद सकते हैं। इसके अलावा और भी ब्रांड की, अच्छे ब्रांड की मैं रोड लगा दूंगा, तो एक सस्ते दामों में आप अच्छी रोड खरीद सकते हैं। और इसकी एक सीज़न की 1 साल की पूरी वारंटी होती है। तो ब्रांड इसको चेंज करके देता है कोई भी इशू आता है तो। वैसे इशू आएगा नहीं, बढ़िया रोड है।